हे गाइस, गुड मॉर्निंग। तो आप सब कैसे हैं? तो देखिए, आज मैं सुबह सुबह आया हूँ धनबाद प्लेटफार्म। और धनबाद प्लेटफार्म के बारे में क्या हूँ बताऊँ मैं आपको, क्योंकि ये पूरे झारखंड का और रेल का हार्ट है। अगर धनबाद स्टेशन ना हो तो यहाँ से जो ट्रांसपोर्टिंग का पैसा जाता है बहुत ही बड़ा एनुअल, वो नहीं मिल पाएगा। सो चलते हैं अब आगे।